क्रूज शिप किन लोगों को ज्वाइन करना चाहिए? स्पेशली वो लोग जो कॉल सेंटर्स में काम करते हैं, जिनको पता नहीं लाइफ में क्या करना है, जिनका एज 21, 23, 25 है। ये बहुत अच्छा एज है क्रूज शिप ज्वाइन करने के लिए, क्योंकि ये एज में आपके पास एनर्जी होता है और फोकस करने का पावर होता है। तो ये एज में अगर आपने ज्वाइन कर लिया, जिधर आप कॉल सेंटर में 15, 20, 25 कमा रहे हो इंग्लिश बात करके, उतना ही क्रूज शिप में कर लिया तो आप महीने का 1-1.5 लाख 2 लाख कमा सकते हो। तो मैं खुद पहले कॉल सेंटर में काम करता था, इसलिए मैं सजेशन दे रहा हूँ। कॉल सेंटर में काम इसलिए करता था क्योंकि मेरे पास ग्रेजुएशन भी नहीं है और मैं 12th भी बहुत कैसे मुश्किल करके पास हुआ हूँ, क्योंकि मैं पढ़ाई कभी नहीं करता था। अगर आपको भी क्रूज शिप ज्वाइन करना है तो सिंपल है, मेरे इंस्टा के बायो में जाओ, यूट्यूब के लिंक पे क्लिक करो और वहां पे जाके मेरे जो वीडियोस है जिसमें मैंने पूरा 100% A to Z गाइडेंस दिया है, वो जाके चेक करो। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें और फॉलो करें।